तो पहले सबसे भैया दिल से राम राम। मैं शेषनाथ नया पुल नायरा पेट्रोल पंप से एक हमारे पास आई है अर्टिका 2021-22 मॉडल है। आप देख सकते हो इसमें एक साउंड है, अलग से साउंड हो रही है। स्टार्ट करने को साउंड किस चीज़ का चेक करते हैं, इंजन में है या बैरिंग में है, किस चीज़ में है। स्टार्ट करियो, देखो यहाँ पास से दिखा, अभी रेस मत रुक जा। देखो ये स्लो में कोई साउंड नहीं, बिल्कुल हल्का टिक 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 साउंड कर रहा है। जब हम इसको रेस देंगे जब इसमें साउंड आएगा, रेस दियो, रेस दे, ये साउंड है, ये सिर्फ ओनली स्पीड में साउंड आ रहा है। अब इसे हम खोलते हैं, देखते हैं किस चीज़ का साउंड है। सबसे पहले खोलने के लिए तो पहिया वगैरह ये सब खोलना पड़ेगा, बैरिंग वगैरह एक एक करके खोल के चेक करेंगे साउंड इंजन के अंदर से आ रही है या बाहर की आवाज़ है। तो पहले फटाफट खोलते हैं हम। चल दरवाजा बंद कर गाड़ी को। तो हमने टायर खोल दिया है, टायर खोल के अब स्टार्ट करके चेक करेंगे नीचे से कि आवाज़ किस चीज़ की। स्टार्ट करिए गोविंद और रेस दे। ये देखो ये इसका ये बैरिंग आवाज़ कर रहा है, रजिस्टर बैरिंग। इसके चेक करने के लिए आप यहाँ पेचकस लगा के और कान से ऐसे लगा सकते हो। ये कान में वाइब्रेशन आ रहा है पूरा साउंड, यही साउंड कर रहा है। तो पहले हम इसको खोलते हैं, खोल के फिर चेक करते हैं बाहर निकाले क्या है क्या नहीं। खोलो भाई, इसको खोलो, बंद कर भाई गाड़ी को, खोलो नीचे खोल। रजिस्टर हमने खोल दिया है, अब हम इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। स्टार्ट करिए गोविंद, रेस दे। तो हमारी गाड़ी को साउंड हो गया है ख़त्म, कोई साउंड नहीं है। अभी ये रजिस्टर बैरिंग ही आप देख सकते हो, ये हल्की सी चोट लगी है और यही साउंड कर रहा है। तो मेन चीज़ ये ख़राब है इसका रजिस्टर बैरिंग। तो ये नया डालेंगे और गाड़ी हो जाएगी एकदम ओके। देख सकते हो ये रजिस्टर बैरिंग आ गया है, ये न्यू है और ये है पुराना। ये दोनों सेम है। अब हम इसको लगाते हैं, बस दिक्कत इसी चीज़ की थी, लगा के स्टार्ट करके फिर दिखाते हैं। लगा दें, चढ़ा हुआ है, टाइट करते हैं। हाथ लगा तो आप देख सकते हो हमने गाड़ी कंप्लीट कर दी है, लगा के सब बेल्ट टाइट कर दिया। अब इसे स्टार्ट कर दिखाते हैं। स्टार्ट कर, छोड़े, स्टार्ट कर। ये स्टार्ट हो गई है, कोई दिक्कत नहीं। रेस दियो, आवाज हो गई है एकदम बंद, आप देख सकते हो। इस आवाज़ के चक्कर में कस्टमर 1 महीने से परेशान है। तो ये रजिस्टर बैरिंग की थी, पुली की वो डाल दिया, आवाज़ होगी बंद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, धन्यवाद।